अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आरबी टेक्निकल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। ये जी मैं एक रेफ्रिजरेटर चेक करने आया हूँ। ये पेल की रेफ्रिजरेटर है, डिज़ायर मॉडल। ये है जी वो पेल की रेफ्रिजरेटर, डिज़ायर मॉडल। ये अंदर की कंडीशन। तो कस्टमर का कहना है कि इसका जो कंप्रेसर है चल के बंद हो जाता है, तो इसको चेक करते हैं क्या मसला है, बंद क्यों हो रहा है। इस तरह की कंडीशन आई हुई है इसमें। तो अब इसको चेक करते हैं कंप्रेसर को। इसका जो कंप्रेसर है वो चल के बंद क्यों। ये रहा जिसका कंप्रेसर TL में लगा हुआ है, F7T4। ये जो कंप्रेसर देख सकते हैं, कंप्रेसर की आवाज़। कंप्रेसर ने स्टार्ट लिया और ये देखें बंद हो गया। साफ ज़ाहिर है जी इसका जो पंप है उसका रूटर फ्री हो चुका है। तो अब इसको उतारते हैं, तो फिर चेक करते हैं कि इसको क्या मसला है। गैस का प्रेशर तो बिल्कुल ठीक निकला है इसमें। फिल्टर उतार दिया इसका, इसके डिस्चार्ज कट करते हैं, कंप्रेसर को बाहर निकालते हैं। कैपरी ट्यूब भी इसका ठीक है।